अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर गोहर है। मेरा आज का जो टॉपिक है वो है बच्चों में खांसी की सूरत में क्या करना चाहिए। आज हमारे ओपीडी में या वार्ड में बहुत सारे पेरेंट्स ये कंप्लेन कर रहे थे कि बच्चों को खांसी की सूरत में आप कुछ शरबत दे दें, कोई इंजेक्टेबल पे शिफ्ट करवा दें। तो हम ऐसे एकदम से बच्चों को शरबत या खांसी के लिए इंजेक्शन ही दे सकते। तो उसके लिए हमें सबसे पहले ये रूल आउट करना होता है कि खांसी की असल वजह क्या है। क्योंकि कभी कभी बच्चों का गला ख़राब हो जाता है, छाती में रेशा हो जाता है, किसी बैक्टीरिया की वजह से, किसी वायरस की वजह से या किसी एलर्जी की वजह से बच्चों को खांसी होना स्टार्ट हो जाती है, या आजकल का मौसम ऐसा है। तो हम पहले उसकी वजह देखते हैं कि ये बैक्टीरियल है, वायरल है, या ये एलर्जी की वजह से हो रहा है। क्योंकि बाज़ अख़बारों में ये देखा जाता है कि लोगों ने ना जानवर पाले होते हैं जिसकी वजह से उनको एलर्जी हो जाती है, और वो खांसी की सूरत में या बलगम की सूरत में। तो हम ये देखते हैं कि बच्चों को असल में शरबत देना है कि वार्ड में एडमिट करके उनको इंजेक्शन पे शिफ्ट कराना है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि बच्चों को सिर्फ़ और सिर्फ भाप देनी होती है, स्टीम इन्हेलेशन के थ्रू छाती में जो उनका रेशा होता है वो बाहर हो जाता है, और ये खांसी बिल्कुल खुद ब खुद सेट हो जाती है। तो खांसी कोई बीमारी नहीं है, खांसी तो एक प्रोटेक्टिव फिनामिन है, छाती से रेशा निकालने के लिए एक सिम्टम्स है जिससे बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो एकदम से हम बच्चों को इंजेक्टेबल पे शिफ्ट नहीं करवा सकते, वो भी उनके लिए एक हद तक नुकसानदेह ही होता है। खांसी की सूरत में बच्चों को ना 1 चम्मच शहद देना है। शहद देने के फ़ौरन बाद आपने पानी नहीं पिलाना, क्योंकि शहद की जो कोटिंग होती है ना वो पानी के साथ नीचे बह जाती है, जिसकी वजह से आपने बच्चों को शहद चटाने के बाद पानी बिल्कुल नहीं देना। और इंजेक्टेबल में शिफ्ट करने की बजाय आप घर के माहौल को गर्म रखें, आजकल सर्दियाँ ह्यूमिडिफायर यूज़ करें, ताकि बच्चे सुकून में रहें और उनको वो भी उनको रिलीफ मिले इस चीज़ का। और भाप से स्टीम इन्हेलेशन जो होता है, छाती का रेशा होता है ना वो बाहर आ जाता है। तो बच्चों को ना खांसी की सूरत में कोई इंजेक्शन दे दें या कोई सिरप दे दें। तो सबसे पहले पेरेंट्स को काउंसल करना बहुत ज़रूरी होता है इस चीज़ के बारे में कि हम उनको एकदम से इंजेक्टेबल पे शिफ्ट नहीं कर सकते। तो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ ये टॉपिक शेयर करूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक में कोई होगा तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। अगर कोई भी मसला हो, कोई भी बात आपने पूछनी हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। शुक्रिया।